दोस्तों ये महिंद्रा की ओल्ड बोलेरो मैक्स है, पहले आती थी। देखना कितनी खराब रास्ते में ये चल रही है। 7 सीटर गाड़ी है ये। देखना कैसी रास्ता है, गाड़ी यहाँ से वहाँ जा रही है, फिर भी ड्राइवर की ताकत देखिए, निकाल रहा है वो, कैसी रास्ता में चला रहा है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना यार दोस्तों।